गैम्बिया कंट्री में 66 बच्चों की डेथ हो गई कफ सिरप पीने से। कफ सिरप यानी कि खांसी की दवा, जो कि इंडिया में बनी थी। इन्वेस्टिगेशन के बाद पता चला कफ सिरप में 2 केमिकल मौजूद थे। इन्वेस्टिगेशन के बाद ये भी पता चला 4 ऐसी ड्रग्स कंपनी हैं जो इन केमिकल का इस्तेमाल करती हैं। इन 4 कफ सिरप को ऑलरेडी बैन भी कर दिया है। पता नहीं कैसे कि कोई इतनी बड़ी गलती कर देता है, 66 बच्चों की जान चली जाती है। जो लोग अपने बच्चों को कफ सिरप पिलाना चाहते हैं या पिला रहे हैं, तो पहले डॉक्टर की सलाह लें या फिर आप आयुर्वेदिक इलाज करें। 1/4 चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद, दोनों को मिला के वो बच्चों को पिलाएं दिन में 3 बार। हर बार नया बनाएं